Bismillahir Rahman Rahim. Thank you, Chandana, for joining me today. Not that you need any introduction. Lekin phir bhi, for those of us who are joining us now on this live feed on Quoting the Law, Kanundan, Focus on Pakistan and other pages, उनके बेनिफिट के लिए वो आपको एमएनए के रूप में शायद जरूर जानते होंगे और आजकल हम सब आपको टीवी पे बहुत देखते हैं डिस्कसिंग रेंज ऑफ इश्यूज रिलेटेड टू द मिनिस्ट्री यू आर फॉर्मली एसोसिएटेड विद बट आल्सो जनरली द परफॉर्मेंस ऑफ द पीटीआई गवर्नमेंट लेकिन आज आप हमारे साथ इसलिए हैं क्योंकि आप पेशे से और ट्रेनिंग से एक वकील भी हैं और काफी इंटरेस्टिंग बैकग्राउंड है एंड दैट्स समथिंग दैट पीपल especially the main audience of these pages, the legal community, unko shayad puri tarah andaaza na ho ya ye idea na ho ki aap kya karti rahi hain as a lawyer and in particular as a trade lawyer. So thank you for being here today. So pehla sawal jo hai wo fir main usi tanazur mein aapse puchunga ki ye aap apni puri bhi journey bataye because I know ki aapne Peshawar se law kiya fir aap Cambridge gayi क्या किया एंड व्हाई लॉ और फिर वहां से यहां तक के सफर पे हम उसके बाद आते ओके वेरी ब्रीफली देन इट्स अ बोरिंग स्टोरी इट्स नॉट अ वेरी एक्साइटिंग स्टोरी आई स्टार्टेड माय स्कूलिंग वाज प्रीटी मच ऑल ओवर पाकिस्तान बिकॉज़ ऑफ माय फादर्स जॉब देन वी मूव्ड टू पेशावर आई डिड माय मैट्रिकुलेशन उस जमाने में यही था ए लेवल्स ओ लेवल्स थे नहीं Then I went to Cadet College in Lahore. I did my pre-med, then BA, and then I moved back home to Peshawar. I wanted to do economics because I thought I might be better at it, but my father wouldn't hear of it. He thought that economy or journalism is fine, but it's not a profession per se. If I tell this to my friends in media, they'll get very upset, but mind you, we're talking about 1997 at this point in time. So I joined a private law school in Peshawar. And then I was there for about 3 years. Phir wo khatam hua law school. Maine ek saal lower courts mein kaam kiya. Kafi mushkil tha. Mushkil in the sense ke logo ki jo aapne agar first hand misery dekhni hai to aap lower courts mein baith jaye. Wo bahut mushkil saal guzra. And Allah ka shukr, I was lucky. Mujhe Cambridge se full scholarship mili. Wahan gayi. Maine masters in international economic and trade laws mein kiya. Generally corporate governance. A couple of other subjects, jurisprudence, economics of growth and development, and what is the fourth one? International development and WTO. So, वहाँ से मेरा शौक हुआ फिर development की तरफ. Corporate stuff didn't attract me very much. I didn't want to make rich people any richer. I'm not socialist, but I do believe that you cannot be a country like the United States or the Western Europe in general. The pandemic में और भी पता चल रहा है. Unless you have a people-friendly policy, inclusive policy, women-friendly policy, child-friend, etc. Then post-Cambridge came back to Pakistan, worked in UNDP briefly, worked with International Human Rights Law Group, taught law. Phir ek international trade law firm mein 2-3 saal kaam kiya. Wahan se main aage Geneva chale gayi. Geneva mein I was a trade negotiator for about 7 years. Ek saal secondment kiya advisory center on WTO law mein. And then In 2013, my father wasn't very well, और मैंने सोचा कि मेरी बहुत अच्छी दोस्त मुझे एडवाइस थी कि वालिदैन हमेशा जिंदा नहीं रहते सो probably time to go home. And so 2013, I moved back to Pakistan, and I continued to do what I was doing in Geneva, trade advisory to the government of Pakistan. मैं कॉमर्स मिनिस्ट्री में थी with USAID project, Deloitte का project था और वो मैंने किया 2013 दिसंबर से लेके 2018 जुलाई तक. Which is funny, मुझे जो ये seat offered हुई as an MNA, वो actually मुझे नहीं offer होनी थी, मेरे भाई को offer होनी थी, but for some reason मुझे एक reserve seat offered हो गई. कुछ issues थे party में, they weren't able to offer my brother a seat. So in some sense मुझे consolation prize मिल गया, हमें first prize तो नहीं मिला, consolation मिल गया. And I wasn't too keen, and I wasn't sure कि मैं survive कर जाऊंगी इस माहौल में. Being a Pathan, being a woman, being a lawyer, it doesn't exactly make you docile. And you know, you आप सियासत के बारे में अजीब अजीब बातें सुनते हैं. So far so good, Allah का शुक्र. And so here's that tiny journey from Peshawar to Cambridge to Geneva and now back to Peshawar.
सो बेसिकली जो आपने अभी बताया है उसके हिसाब से तो आपने कुछ थोड़ा इंटरनेशनल ट्रेड लॉ का नहीं, बहुत ज्यादा काम किया है और बहुत रेलेवेंट इदारों के साथ किया है. एंड देन यू ऑलमोस्ट 10+7 years. राइट. सो फिर ये आपको इंटरनेशनल ट्रेड लॉ कहना गलत नहीं होगा, ट्रेड लॉयर कहना. सो यू नो एब्सोल्युटली दैट इज इम्पोर्टेंट. और फिर आप जब इलेक्शन आपको रिजर्व सीट पे जब सीट मिली है तो उसके बाद आप फिर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के साथ ही एसोसिएटेड रही हैं एज अ पार्लियामानी सेक्रेटरी. सो आई थिंक दैट टू वाइज डिसीजन परहैप्स बाय द गवर्नमेंट. उसके बारे में बताएं कि पार्लियामानी सेक्रेटरी एक क्या करते हैं एक मिनिस्ट्री के अंदर. देखिए, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी एसेंशियली इज सपोज्ड टू रिप्रेजेंट द मिनिस्टर फॉर कॉमर्स. इन गिवन दैट हमारे इस वक्त कॉमर्स मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर खुद हैं, एडवाइजर रजाक दाऊद साहब हैं, तो उनकी जगह मुझे जाके सवाल जवाब देने होते हैं. पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी की अजीब सी जॉब होती है. आप सवाल नहीं पूछ सकते असेंबली में क्योंकि आप खुद एग्जीक्यूटिव का हिस्सा होते हैं. आप मोशन नहीं लेके आ सकते, लेजिस्लेशन इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, बट आपका जरा प्रोसेस ज्यादा मुश्किल होता है रेगुलर एमएनए से, जो कुछ भी कह सकते हैं, अपनी हुकूमत अभी तनकीद कर सकते हैं. फिर सितंबर 2019 में स्पीकर साहब डॉक्टर फहमीदा मिर्जा और फखर इमाम साहब, उन्होंने मुझे रिकमेंड किया पाकिस्तान की तरफ से. कॉमनवेल्थ में इलेक्शन होते हैं हर 3 साल कुछ की पोजिशंस के लिए, उसे हमें कोऑर्डिनेटिंग कमेटी पोजिशंस बोलते हैं. और कॉमनवेल्थ वुमेन पार्लियामेंटेरियंस की सीट खाली थी. सो इट वॉज अ लॉन्ग शॉट बिकॉज हमें पता था कि इंडिया और इंडिया का कोई एलाय हमें सपोर्ट नहीं करेगा. और इंडिया के एलाइज में अफ्रीका भी आता है, बांग्लादेश, बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जो पाकिस्तान से ज्यादा खुश नहीं है, जिनके इंडिया से ट्रेड रिलेशंस बहुत डीप हैं. दैट इंक्लूड्स यूके, कनाडा, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया. तो वो इलेक्शन हुआ एंड अक्टूबर में युगांडा में. और इंटरेस्टिंगली हमारे ऑपोजिशन के मेंबर्स भी गए थे, सेनेटर्स भी गए थे, सुबह से भी मेंबर आन गए थे. हम तकरीबन 32 लोगों का डेलीगेशन था जिसमें सिर्फ खवातीन पार्लियामेंटेरियंस हमें वोट दे सकती थी. वो इलेक्शन पाकिस्तान ने जीता एक बहुत बड़ी मार्जिन से, अल्लाह का शुक्र है. और जो प्राइम मिनिस्टर का एक सॉर्ट ऑफ हैव यू से एक उनका एक इंटेंडेड गोल ये नहीं था, बट ये हो रहा है दुनिया में जगह जगह, कि एक हमारी इंटरनेशनल इमेज, आप खुद दुबई में रह चुके हैं, यूके में रह चुके हैं, आपने दुनिया देखी, एक हमारी इंटरनेशनल रेपुटेशन डैमेज हो गई थी. हमारा या चोरों की रेपुटेशन थी, अनफॉर्चुनेटली, आई एम सॉरी मैं सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर रही हूँ, या हमारी रेपुटेशन थी कि जी ये लोग ट्रस्टवर्दी नहीं है या तालिबान फ्रेंडली, अजीब सी बातें होती थी. सो अल्लाह का शुक्र है, इनफैक्ट जिस दिन मेरा इलेक्शन हुआ, जिस दिन हम जीते, डॉक्टर मिर्जा भी थी हमारे साथ, फेडरल मिनिस्टर फॉर इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन, हम सब कंपाला में थे, प्रेसिडेंट के घर में खाना था. और उसी रात को प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का यूएन में स्पीच थी, इफ यू रिकॉल, कश्मीर पे, क्लाइमेट चेंज पे, इन तमाम चीजों पे. सो और इस्लाम पे, इस्लामोफोबिया पे. तो वो इतना जबरदस्त उनकी स्पीच थी, उसी हिस्टोरिक मौके पे वहां थे, बाकी मुसलमान मुल्क भी थे, अफ्रीकन ममालिक भी थे, बाकी ममालिक भी थे कॉमनवेल्थ के. तो somehow कभी कभी नहीं होता, आपको लगता है कि चीजें आर कमिंग फुल सर्कल, मुश्किल से आ रही थी बट फुल सर्कल आ रही थी. इलेक्शन में कमिसानी से नहीं जीते, हमें बहुत लॉबी करना पड़ा पाकिस्तान के लिए कि व्हाई नॉट. वो कहते थे व्हाई पाकिस्तान, हम कहते थे व्हाई नॉट पाकिस्तान. वी वर वेरी ऑनेस्ट कि जो हमारे मिसाइल हैं, हमारे बॉर्डर्स पे 4 हिस्टोरिकल ममालिक, ईरान, अफगानिस्तान, चीन और इंडिया. और ये रियासतें अपनी इन्होंने देयर ओन राइट थी, अमरीका तो था ही नहीं आज से 500 साल पहले, ये थे. सो अल्लाह का शुक्र वहां से भी बहुत पॉजिटिव फीडबैक आया. मैं तो मुझे फिर वहां पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी से रिजाइन करना पड़ा बिकॉज एवरी 2 वीक्स अफ्रीका, यूरोप, अभी तो हम ऑस्ट्रेलिया वगैरह गए नहीं है, कोशिश करें कि ऑस्टेरिटी मेजर्स करें, हम वॉइस कॉल्स करें क्योंकि खर्चा ठीक ठाक होता है कॉमनवेल्थ का, लेकिन इशूज बहुत जरूरी है कॉमनवेल्थ में, जिसपे मैं थोड़ा फिर बाद में एलैबोरेट करूंगी. लेकिन कुछ ऐसी चीजें जो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में भी हो रही है, हम कॉमनवेल्थ में भी रेप्लिकेट करेंगे पाकिस्तान के तवस्सुत से, तो उन चीजों से देन यू फील प्राउड कि नहीं अल्हम्दुलिल्लाह हम कुछ चीजों में हम सिर्फ कॉपी पेस्ट एक्टर्स नहीं है, हम पायनियर्स भी हैं कुछ चीजों में. एक्सेलेंट. सो यू नो दोज हु डोंट नो, आप चेयरपर्सन हैं कॉमनवेल्थ वुमेन पार्लियामेंटेरियंस ग्रुप की, जो कि पाकिस्तान के लिए एक बहुत एजाज की बात है. एंड गिवन योर बैकग्राउंड आई एम श्योर कि आप वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज अच्छी तरह निभाएंगी एंड विल मेक पाकिस्तान प्राउड. सो ये अल्लाह करे. सो ये एक आम तासुर है कि जी पार्लियामेंट में रेलेवेंट लोग नहीं होते या रिजर्व सीट्स भी क्वालिफाइड लोगों को नहीं मिलती, बट और उनको या फिर सही जगह पे यूटिलाइज नहीं किया जाता. आपके केस में ऑल्दो आपने ये कहा कि जी भाई को सीट इलेक्शन के लिए शायद नहीं मिली, तो आपको या फैमिली को कॉम्पनसेट करने के लिए आपको रिजर्व सीट दी. ऑल्दो लगता ही है जिस तरह
कि गिवन योर बैकग्राउंड एंड एक्सपर्टीज इन रिलेशन टू ट्रेड मैटर्स एंड कॉमर्स मैटर्स, कि वो आपको एक हायर पोजीशन के ऊपर रिजर्व्ड सीट की नंबर में रखे और फिर आपको वो मिनिस्ट्री में किया गया। आई वाज जोकिंग अर्लियर, आई बी ऑनेस्ट, हुआ ये कि अरबाब शहजाद साहब और गॉट इन टच and they wanted my CV. और मैं डरी थी क्योंकि मेरी ठीक ठाक अच्छी जॉब चल रही थी, अच्छी तनख्वाह थी, और प्राइवेट सेक्टर आपको पता है ना कि is usually hesitant to go into the public sector. हमारी फ्लेक्सिबिलिटी होती है, एक प्राइवेसी होती है, जिंदगी होती है हमारी अपनी. सो मुझसे CV मांगी थी, और अभी भी एक मीटिंग में असद उमर साहब was very kind, किसी ने पूछा कि ये तो पोलिटिकल वर्कर नहीं थी. आई wasn't a grassroots worker, मैं काम करती थी पार्टी के लिए, इलेक्शन में भाग दौड़ करती थी, लेकिन आई वॉज नॉट कमिटेड पोलिटिकल वर्कर. सो असद उमर साहब being kind person, ये तो उन्होंने कहा कि जी वाहिद हमारी पीटीआई के एमएनए जो अपनी सीवी के जोर पे आई है, सो यू फील गुड व्हेन यू हैव दैट अबाउट योरसेल्फ. दे वर लुकिंग फॉर अ टेक्नोक्रेट फ्रॉम केपी बिकॉज़ हमारी बाकी जो 6 एमएनएस हैं वो हैं ट्रेडिशनल पॉलिटिशियंस. सो दैट इज ट्रू के दे आई वाज चोजन फॉर माय टेक्निकल बैकग्राउंड. एक्सीलेंट. तो लेकिन इस पे ये बताएं, क्योंकि ये तासुर तो है कि रिजर्व सीट्स जो हैं वो जो पार्टी लीडर्स होते हैं उनके घर की खवातीन को ही जाती हैं. So, किस हद तक ये बात ठीक है? आपने अभी उसका जिक्र भी किया है, तो हाउ कैन वी चेंज दैट? बिकॉज रिजर्व्ड सीट्स का मकसद तो यही होना चाहिए कि एक आपकी सोसाइटी को रिप्रेजेंटेशन मिले पार्लियामेंट में, ना कि उसी खानदान की एक दो सीटें और हो जाएं, जो कि अनफॉर्चुनेटली अक्रॉस पार्टी लाइंस हो रहा है. ये पीटीआई में बल्कि शायद कम हो, बाकी कई पार्टीज में तो एक ही घर के कई कई मेंबर हैं पार्लियामेंट के बिकॉज ऑफ दिस रीजन. Absolutely. PTI में probably सबसे कम है. शाह महमूद साहब हैं, उनके बेटे हैं, उनके नेफ्यू हैं. इस तरह परवेज खटक साहब हैं, उनके दामाद हैं, उनकी सिस्टर लॉ है, उनकी नीस है. बट अपार्ट फ्रॉम दीज सिक्स पीपल, टोटल सिक्स इन PTI, आई मीन एट लीस्ट नेशनल असेंबली लेवल, दैट्स इट. अगर आप नून हमारी राइट को देख लें, तकरीबन सभी ऐसे हैं सिवाय एक दो के, नीसेज, वाइव्स, कजन्स. People's party more or less the same, chacha ke bache, khala ke bache, and perhaps that's a traditional political model. Ki aap trustee sirf apni family karte the, because politics is by hamare mulk mein politics was never about merit, it was about reward, it was about loyalty. Jab merit aayega mulk mein, overall mulk mein, to mulk mein fark aayega. Prime Minister Imran Khan ne koshish ki ki hamari party mein khawateen ho chahe mard ho, population aaye, technically qualified log aaye. In fact, ये पहली दफा पार्लियामेंट की हिस्ट्री में सेनेट और नेशनल असेंबली मिला के हम 104 MNAs और सेनेटर्स हैं, which are under the age of 45, which are technically qualified as young parliamentarians, which is still a small number, 1/4 of parliament, but it's a good start. पहले कभी ऐसा नहीं होता था, ना टेक्निकल लोग होते थे ना यंग लोग होते थे. सो ये बात है, बिल्कुल रिश्तेदार हैं हमारी. एज आई सेड, टोटल पार्टी में दो खवातीन हैं जो रिश्तेदार हैं, लेकिन उसके अलावा बाकी तमाम खवातीन किसी की भी कुछ नहीं लगता. Okay. तो लेकिन इसमें मजीद तब्दीली किस तरह आ सकती है कि ये सही रिप्रेजेंटेशन हो? बिकॉज कई लोग रिजर्व सीट्स के कॉन्सेप्ट के खिलाफ भी हैं, कहते हैं जेंडर इक्वालिटी की बात करनी है तो फिर सबके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड हो और आप इलेक्शन लड़के ही आए. सो आपके ख्याल में ये जो रिजर्व सीट के थ्रू, एंड आई एम अगेन नॉट टॉकिंग अबाउट यू इन दिस स्पेसिफिक केस, बट जब पार्लियामेंट में आती हैं खवातीन MP और MNA के रोल में, या इवन अब सेनेट के अंदर इनडायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू, तो आपके ख्याल में कितना ये इम्पोर्टेंट है टू गिव फीमेल रिप्रेजेंटेशन थ्रू रिजर्व सीट्स? देखिए, फीमेल रिप्रेजेंटेशन जिसे हम प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन कहते हैं, इसका मतलब क्या है? सिंपली मींस कि आपके मुल्क की जो पॉपुलेशन है वो रिप्रेजेंट हो, चाहे वो ट्रांसजेंडर हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो खवातीन हो, चाहे वो यूथ, राइट? इसलिए आपकी 25 मिनिमम एज रखी गई MNAs के लिए. इसी तरह जब देखा गया कि खवातीन की इश्यूज असेंबली में कोई उठाता ही नहीं है, ना जेंडर पे गैप पे, ना हेल्थ केयर सिस्टम्स पे, ना पोस्टपार्टम डिप्रेशन पे, ना खवातीन जो चाइल्ड बर्थ में उनकी अमवात हो जाती है, ना कंपलसरी तालीम पे, ना उनकी शादी पे, दैट्स व्हेन दे रियलाइज्ड इन पाकिस्तान कि दिस इज नॉट वर्किंग. इसका सोल्यूशन ये है कि, और जो मुझे सबसे सिंपल लगता है, जिस तरह रुवांडा में हुआ, रुवांडा से ज्यादा बुरा कोई मुल्क हिट नहीं था. यू नो व्हाट हैपेंड इन रुवांडा, द जेनोसाइड. जेनोसाइड के बाद क्या हुआ कि उन्होंने दे डिसाइडेड कि इट इज गोइंग टू बी नो मोर प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, इक्वल रिप्रेजेंटेशन. कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड की गई, जितनी खवातीन की पॉपुलेशन थी इतनी उनको सीटें मिली, पहली बात. दूसरी बात, खवातीन खवातीन के खिलाफ इलेक्शन लड़ी,
right? So you make it fair. क्योंकि वो भी हमारी तरह कंजर्वेटिव ममालिक हैं, औरतें नहीं निकलती घरों से वोट देने के लिए. बात तो वोट की है, अब जबरदस्ती तो किसी को घर से नहीं निकाल सकते. हाँ, ये हमने इलेक्शन कमीशन ने एक अच्छा काम किया कि जिस इलाके में इस परसेंट से कम खवातीन वोट करने आएंगी, उस इलाके का वोट ही रद्द कर दिया जाएगा, जो चाहे वो खातून हो या मर्द रिप्रेजेंटेटिव हो जिसका इलेक्शन हो. दूसरी बात, हमने असेंबली में ये बात की कि हमें भी प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन नहीं चाहिए, हमें पॉपुलेशन बेस्ड रिप्रेजेंटेशन चाहिए. इस वक्त खवातीन पाकिस्तान की कोई फिगर कहते हैं 48% है, कोई कहते हैं 50% है. आई वुड से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करें, खवातीन को खवातीन की सीट पे रिप्रेजेंटेशन पे डालें और उनके खिलाफ खवातीन ही लड़ें. सब पार्टियां 50-48% सीटें हजरात का भी नहीं मान जाएंगी. अच्छी बात, उनको मनवाएगा कौन? आई एग्री विद यू, नहीं होनी चाहिए रिजर्व सीटें. अपने अपने दम पे आए, अपने इलाके में जो काम करती हैं खवातीन वो आए. इसमें आई एग्री विद यू, दिस इज अ वेस्ट ऑफ टाइम एंड मनी एंड रिसोर्सेज. So, अब ये है कि आपसे अक्सर रابطہ होता है तो आप हल्के में भी काम कर रही होती हैं. सो रिजर्व सीट पे जो नॉर्मली इलेक्ट होके आती हैं उनका हल्के से तो कोई लिंक नहीं होता, बिकॉज हल्का ऐसा छोटा नहीं है. सो क्या आपका अगली दफा इरादा जो है वो हल्के से आने का है, या आप तैयारी कर रही हैं कि अगर रिजर्व सीट नहीं रहेगी तो आप इलेक्ट होके आएंगी? मैं आपको एक नॉन सीरियस जवाब इसका दूंगी. At this point in time, मैं इतना थक गई हूँ कि अल्लाह करे अगले इलेक्शन तक जिंदा रहूँ. थकावट इस बात की है जी कि I'm not a traditional politician, I'm not a traditional lawyer. Unfortunately, I don't fit into any mold. बहुत कोशिश की सारी उम्र की कहीं ना कहीं फिट हो जाऊंगी, फिट नहीं हुई. और आई थिंक अल्लाह का मैसेज ही मुझे यही था कि एक्सेप्ट योरसेल्फ एज यू आर. और मैं यंग पाकिस्तानी को अक्सर हम डिस्कशन में होते हैं फाटा पाटा के बच्चों के साथ, कभी कभी यूथ स्कूल ऑफ यंग लीडर्स प्रोग्राम उनके साथ मैं बातें करती हूँ. ये सबसे जो मुश्किल काम है पाकिस्तान हमारे कल्चर में अपने आप को एज इट इज एक्सेप्ट करना. आप एक एक खास मशरकी मोल्ड में या मगरबी मोल्ड में फिट नहीं होते, आप मिसफिट होते हो सोसाइटी में. एंड आई थिंक आई एम अ वेरी प्राउड मिसफिट एट दिस पॉइंट इन टाइम. जब अपने आप को एक्सेप्ट कर लिया कि जो है सो है, आप और अल्लाह ताला की भी ही शायद ये मर्जी, बट हम घूम घूम के, आपने वो किताब तो पढ़ी ही होगी पॉलो कोएलो की, ऑन हाउ वेयर यू स्टार्ट फ्रॉम दैट्स वेयर यू एंड अप. So I think, और वो कुरान का भी कॉन्सेप्ट है कि किस्मत से नहीं भागो, किस्मत आपके पीछे भाग रही होती है. So in that sense, मैं हल्के में इसलिए जाती हूँ जी क्योंकि मेरे वालिद साहब ने वहाँ पे तकरीबन गॉड ब्लेस हिज सोल 50 साल का काम किया. बिजली के बहरान पे एक मसला था तो मैं दरगाह बुलाया बहुत डरते डरते. मैं बहुत बहादुर हूँ, बहुत चीज कल्चर को डिफाइन करने को, स्टेरियोटाइप्स को डिफाइन करने को बहुत हिम्मत चाहिए होती है, बिकॉज यू डोंट नो कि आपके बारे में लोग क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे, खानदान वाले क्या कहेंगे. सपोर्ट चाहिए. देखिए, कोई मर्द हो या औरत हो दुनिया में, अकेले एक सोसाइटी में आप एक कॉज के लिए लड़ तो सकते हो, बट आपको सपोर्ट भी चाहिए होती है. खैर, जिरगे में बाहर गई, मेरे ताया थे, मेरे चाचा थे, चाचा के बेटे थे, और उस गर्मी के मौसम में मुझे मतलब ठंडा पसीना आ रहा, मैं या अल्लाह खैर, या अल्लाह खैर. मजे की बात, इट वाज क्वाइट क्यूट इन द एंड. जितना पश्तो हम कहते हैं, आई डोंट नो हाउ टू से इट इन उर्दू, बट सफेद दाढ़ी वाली जो बुजुर्ग होते हैं, हमको सफेद दाढ़ी वाला बोलते हैं. सारे बुजुर्ग वहां बैठे हुए, वो मुझसे शर्मा रहे, मैं उनसे शर्मा रही कि उनसे मैं क्या बात करूं, क्योंकि हमारे तो जिरगा सिस्टम होता है खवातीन और मर्दों की. अभी भी सेग्रीगेशन है गांव में, बुरका सिस्टम है, चादर सिस्टम है. तो ना मैंने अपना फेस ढका हुआ था, वहां पे गई, बैठी, सलाम सबको किया, माइक्रोफोन पे बात की उनसे, एंड आई वाज सो प्लेजेंटली सरप्राइज. मेरा इलाका कोई खास पढ़ा लिखा नहीं, कोई खास मालदार इलाका नहीं है, वॉर ऑन टेरर से बहुत ज्यादा पसमांदा हो चुका है, शरह तालीम नहीं है, नौकरियां वहां है नहीं, बिजली गैस के मसले. एंड येट दोज मैन गे कि मेरा खुद से दिल अच्छा हो गया, और वो दिन आज का दिन आई एम वर्किंग विद माई कंस्टिट्यूएंसी, एंड इट्स वेरी हार्ड बिकॉज रिजर्व है, मैंने इसको फंड नहीं मिलते, और मैंने जिंदगी में कभी किसी से कुछ नहीं मांगा. सो शर्म भी आती थी लोगों से, अपने दोस्तों से पैसे मांगने में, राशन के लिए, अभी रमजान में कोविड में किसी से कुछ मांगा, किसी से कुछ मांगा. मैं खुद भी काफ़ी मुतासर हुई पैंडेमिक से, इस कंस्टिट्यूएंसी में जो लोगों की बातें सुननी पड़ी, इट वॉज वेरी डिफिकल्ट, मोर डिफिकल्ट देन डूइंग अ 9-to-5 जॉब. एंड आई हैड टू टेक मेडिकेशन फॉर अ व्हाइल टू डील विद द सॉर्ट ऑफ एंग्जाइटी आई वाज एक्सपीरियंसिंग, बिकॉज हालात ये जो है, दैट्स अ डिफरेंट पॉलिटिकल इशू कि लॉकडाउन क्या था क्या नहीं था, कि मैं तो फर्स्ट हैंड विटनेस किया. कंस्टिट्यूएंसी से मैं भी भाग नहीं सकती, बल्कि मैंने एक दफ़ा लोगों को ये कहा कि रिजर्व है मैं नहीं हूँ तो ये मेरा काम नहीं है बिजली, और मुझे आगे से कहते हैं कि मैडम रिजर्व का क्या, नहीं आती है काम करो तो मैं नहीं हूँ.
जब आपको लोग ऐसी बात करें फिर आप भाग नहीं सकते उनसे. सो एनीवेज अल्लाह का शुक्र है, सिचुएशन बहुत काम है. अगले मैं आई एम जस्ट ट्राइंग टू, कल किसी ने देखा नहीं है. हज़रत अली हज़रत अली सर की टू प्रॉमिस, तो ठीक है लेट्स टुडे. नहीं एक्सेलेंट. एंड वही बात है कि जी आप पार्लियामान का हिस्सा तो हैं, चाहे रिजर्व सीट से आई हैं, और इनफैक्ट हमें ये लगता है, एक इम्प्रेशन बन रहा है कि कई और भी इसी तरह खवातीन हैं जो कि रिजर्व सीट्स पे आई हुई हैं पार्लियामेंट में, जो एक्चुअली काफ़ी काम कर रही हैं. सो एंड यू आर यू नो द प्रोमिनेंट वन अमंगस्ट देम. सो ये ठीक है. आप ये बताएं कि पेशावर से जनीवा वाला जो सफ़र है, तो एज अ ट्रेड लॉयर, आई मीन any highlights of your experience as an international trade lawyer, matlab kuch aap kehna chahengi to the youngsters and others who might be listening, kyunki ye badi aspirational cheez hai, matlab har koi to nahi pahunch sakta. Geneva bahut chand khawateen hain jo pakistani to bilkul hi, aap hana irfan ne thodi der wahan kaam kiya, isi tarah kuch aur jo Geneva tak pahunch sake, otherwise to ye ek khwab hi hai logon ke liye. Over to you. Thank you. I missed the last part of your question, but I understood the gist of it. आपको बता दूं कि हना इरफान साथ उस जिनेवा में, और मेरी जो हाउसमेट थी अनात पाकिस्तानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम समन एसन, शी इज वन ऑफ वुमेन बैसन की बेटी हैं, और दैट वाज अ वेरी फनी एक्सपीरियंस. उन्होंने मुझे जस्ट शी फाउंड आउट कि एक पाकिस्तानी है, जो ऑफर किया कि जी मेरा घर खाली है, मैं एक हफ्ते एक महीने के लिए जा रही हूँ इजिप्ट वर्ल्ड इकोनॉमिक का, वहाँ पे कोई स्पेशल डेड सी फोरम था, तो मैं पहले जाऊंगी, आप आइए मेरे घर में ठहरिए. सो आई कॉल्ड अप माय फादर, गॉड ब्लेस हिज सोल, सेड बाबा एक मुझे पाकिस्तानी खाते लगता है नॉर्मल नहीं है. कहते क्यों? मैं कहा मुझे जानते नहीं है, मुझे अपना घर ऑफर करके. कहते बच्चे दुनिया में भी अच्छे लोग हैं. मतलब मैं सोच रही थी कि एक मेहमान नवाज इंसान पागल है कि मुझे अपना घर दे रही है, ना मुझे जानती भी नहीं. सो अल्हम्दुलिल्लाह जो एक्सपैट कम्युनिटी है उनके साथ बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हुआ, एक चीज तो ये. दूसरा उनके घर को मैं जान गई, उनके काम को जान गई, और अल्हम्दुलिल्लाह एज अ पाकिस्तानी वुमन वर्किंग फॉर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, फिर वो ग्लोबल फंड में भी थी अगेंस्ट ट्यूबरकुलोसिस मलेरिया एंड एड्स. सो एक तो मेरा वो पर्सनल एक्सपीरियंस था, बहुत जबरदस्त कॉलीग थी, बहुत कुछ उनसे सीखा, हाना से भी, उनसे भी. जिनेवा जाना मुश्किल था बिकॉज मैं एक प्रोटेक्टेड घर से आई थी, एक खास किस्म की मेरी ब्रॉट अप, तो मैंने करियर में 4 साल गुजारे, बहुत कुछ लाहौर से सीखा, पंजाब से सीखा, लेकिन जब मैं जिनेवा गया था डिफरेंट बॉल गेम, इट्स अ सेक्युलर सोसाइटी. मतलब आप सोचे कि पाकिस्तान में अगर कोई पैगम्बर अलैहिस्सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कोई बात कह दे तो हमें आग लगती है, पत्थर उठाते हैं, उनको गोलियां मार देते हैं अंडर द ब्लास्फेमी लॉ, बगैर सुने उसकी बात, सोचे समझे, चाहे मुसलमान हो चाहे गैर मुस्लिम हो. सोचे मैं एक मुसलमान जाती हूँ बहुत ही प्रोटेस्टेंट सोसाइटी, जिनेवा की सोसाइटी प्रोटेस्टेंट थी, और ओवरऑल स्विट्जरलैंड कैथोलिक सोसाइटी है, और बहुत प्रैक्टिसिंग लोग हैं. संडे को आप अपना घर भी नहीं धो सकते, गाड़ी नहीं धो सकते, वॉशिंग मशीन नहीं चला सकते कि शोर ना हो. संडे पे अकॉर्डिंग टू द बाइबल गॉड रेस्टेड, सो एवरीवन शुड रेस्ट. अब उस सोसाइटी में मैं जी बड़ी आई एक मुसलमान की, क्योंकि जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो खुदा के बेटे नहीं है, ये तो शिर्क है, ईसा अलैहिस्सलाम तो खुदा के बेटे हैं नहीं, ना वो खुदा है और वो तो सिर्फ अल्लाह के रसूल है. मुझे पहले ये बात इतनी जोर की हिट की वहां पे कि मैं उनको अपना दीन बता रही, ना वो मुझे वट्टे मारे, ना पत्थर मारे, ना उनको कोई गुस्सा चढ़े कि मैं उनको इनके दीन को झूठा कह रही हूँ, या उनकी एक कॉन्सेप्ट को मैं झूठा कह रही हूँ, उसको गलत कह रही हूँ, या अपने अपने प्योर दीन जो मेरा सच्चा दीन है मैं कह रही मेरा सच्चा आपका गलत है. मुझे उस सोसाइटी की टॉलरेंस पे हैरान की हुई, नॉट दैट मैं जा के कभी किसी के, ईसा अलैहिस्सलाम हमारी भी पैगंबर हैं, हम उन पर भी दरूद भेजते हैं, लेकिन उनकी सोच की मैं हैरान हुई कि क्यों इनको गुस्सा नहीं आता, क्यों वो हमें इक्वल की तरह सपोर्ट करते, क्यों हमें माइनॉरिटी की तरह नहीं देखते, मेरिट पे क्यों है, झूठ क्यों नहीं बोलते, हमारे साथ बुरा क्यों नहीं करते. तो उनके कैरेक्टर से जो एक पर्सनल कैरेक्टर था वो देखा कि ना इंसाफी नहीं. मैं रात के 11 बजे बस में हूँ, रात के 12 बजे बस में हूँ, मुझे किसी की हिम्मत नहीं होती थी मुझसे फालतू बात करें. पाकिस्तान में अलबत्ता मैं सिनेमा जाऊं दोस्तों के साथ और मगरिब से हम घर निकलें तो 10 बंदे सड़क पे खड़े हो जाते थे फजूल बात करने के लिए, अनारकली जाएं तो आप जिंदा वापस नहीं आते. तो मुझे उनके कैरेक्टर पे बहुत हैरानगी और अपने मुल्क पे मुझे बहुत अफसोस हुआ. लेकिन मैं जब हज पे गई और जब मैंने देखा कि हज में तमाम जो काबा दोनों जो हमारे मस्जिद हैं हरमैन शरीफ हैं उसके जो क्लीनर्स हैं वो सारे पाकिस्तानी, आफ्टर आउट ऑफ द एंटायर
हमारा जो मुसलमान ममालिक हैं, सिर्फ उसके क्लीनर्स यानी कि अल्लाह के घरों की सफाई सिर्फ पाकिस्तानियों को वो ट्रस्ट करते हैं। सो दैट्स व्हेन आई रियलाइज्ड कि पाकिस्तान के जो अच्छे लोग हैं वो दबे हुए हैं और जो हमारे बुरे लोग हैं वो हमें रिप्रेजेंट करते हैं। ये भी जो सिंथिया डी रिची की बात हो रही है और जो गलत बातें हमारे बारे में दुनिया में फैली जा रही हैं, दिस इज व्हाट आई मीन कि हमारी ये रेपुटेशन दुनिया में खराब थी, हमारे जो अच्छे लोग हैं वो नजर ही नहीं आते। लॉन्ग एंड शॉर्ट ऑफ इट इज दैट इज द पर्सनल पार्ट। जो प्रोफेशनल पार्ट था नेगोशिएटिंग एट द डब्ल्यूटीओ फॉर पाकिस्तान, हम छह छोटी सी टीम, छह बंदों की, अमेरिका के 200 बंदे की टीम, यूरोपियंस की 300 बंदे की टीम, इंडियंस की तकरीबन 25 लोगों की टीम, ब्राजीलियंस की 30 लोगों की टीम, चाइनीज की 100 बंदे की टीम। खौफ आता था शुरू शुरू में कि आप नेगोशिएट करोगे क्या, ना डेटा ना फिगर्स। तो हम ही रिसर्चर्स होते थे, हम ही नेगोशिएटर्स होते थे, हम ही डेटा इकट्ठा करते थे, हम ही लोगों के पीछे भागते थे, हम ही एग्जॉस्टिंग जॉब, इट वॉज अ 9-to-9 जॉब। अल्हम्दुलिल्लाह उस छोटी सी टीम में भी 5 डबावार पे, अगर डिस्प्यूट सेटलमेंट प्रोसीडिंग थी तो उसमें हम आगे, रिफॉर्म तो हम उसमें आगे, नॉन एग्रीकल्चर मार्केट उसमें हम आगे, इंडस्ट्रियल डिस्कशन हम उसमें आगे, इन्वायरमेंटल डिस्कशन हम उसमें आगे, एग्रीकल्चर डिस्कशन। सो आई रियलाइज कि पाकिस्तानी एक कॉम हम बहुत ही एक हाउ डू यू से अंडर कॉन्फिडेंस, हम अपने आप पे एतमाद नहीं रखते, वी नेवर गिव अवरसेल्व्स अ पैट ऑन द बैक कि गुड जॉब। हमें लगता ही नहीं है कि हम इंडिया की तरह, हमें लगता ही नहीं हम किसी से बेहतर है, एक अजीब सा एहसास कमतरी का शिकार है। वहां मुझे एहसास हुआ कि नहीं, अगर अल्लाह ने हमें पैदा किया पाकिस्तानियों की तरह, आई एम सॉरी मैं बाबर अल्लाह की बात करती हूँ बिकॉज आई ट्रूली बिलीव के गॉड कहें अल्लाह कहें जो भी कहे, हम बगैर किसी वजह से पैदा नहीं होते, बगैर किसी मकसद से। अल्लाह को कोई टाइम फालतू नहीं है कि लोग बनाता फेरे, अल्लाह ताला सुभान व तआला ने हमारे लिए एक कुदरत एक किस्मत लिखी है। सो आई थिंक थोड़ा सा सेल्फ प्राइड, थोड़ा सी सेल्फ एक्सेप्टेंस, थोड़ा सा ये बिलीव कि हम किसी वजह से हैं। और आप दुनिया में देख, जब बन रहा था कोई अरब उसकी कंस्ट्रक्शन नहीं होता था, पाकिस्तान उसके लिए तैयार थे, लेकिन ये बातें प्रेस में आती नहीं है। एंड आई थिंक तैमूर, आई लीव इट टू यू, प्लीज एक पॉजिटिव प्रेस चैनल आप खोलें, आई विल सपोर्ट यू विद दैट। आप ऐसी माशाल्लाह बहुत एंटरप्रेन्योरियल हैं, और जो पाकिस्तानी हमारी फीट्स हैं, जो पाकिस्तानी हमारी चीजें हैं, वो पाकिस्तानियों को ही पता नहीं है, बाहर वालों को तो शायद पता हो, पाकिस्तानियों को ही नहीं पता। सो आई एम रियली कंसर्न कि हमारी यूथ को रोल मॉडल्स नहीं मिलते। अल्लाह का शुक्र है खान साहब, एटलीस्ट ही इज माय रोल मॉडल। हम स्कूल में छोटे छोटे थे, खान साहब आ रहे होते थे शौकत खानम के लिए पैसे इकट्ठे करते थे, हमारा 5 रुपए लंच पानी होता था 2 रुपए खान साहब को दे देते थे। सो देखिए वी नीड मोर खान साहब, एक इमरान खान पाकिस्तान ठीक नहीं होगा, 50 होंगे तो इंशाल्लाह हम ठीक हो। नहीं थैंक यू, और आई वुड जस्ट से कि बिल्कुल देखें आप सब, मुझे पर्सनली इंस्पिरेशन मिली थी आपसे, शायद मुलाकात नहीं थी, बट जब मैं 2005 में पहली दफ़ा WTO गया, आई वाज एक्चुअली एट साउथ सेंटर नॉट एट WTO, तो WTO विजिट करने गया तो मेरी मुलाकात भी पहले पाकिस्तानी जिनसे हुई वो हना एंड देन विद हर बाद में समन के साथ। सो वन गॉट इंस्पायर्ड के यू नो एट दैट एज एंड दैट स्टेज दे वर वर्किंग देयर, और बिल्कुल हम सबको, और ये भी अब इतनी पुरानी बात है तो ऑब्वियसली आई होप कि जो हमारी अब यंगर जनरेशन है वो उन सब इदारों में पहुंच के काम करने की एस्पिरेशंस रखती हैं। और अब बहुत ज़्यादा लोग जा रहे हैं, खासतौर पे लॉ पढ़ रहे हैं, और इंटरनेशनल ट्रेड लॉ, कमर्शियल लॉ, आर्बिट्रेशन, दिस इज़ द न्यू थिंग एट द मोमेंट। सो बिल्कुल ये सब चीज़ें करनी चाहिए एक्सप्लोर लोगों को। So आपने ये सब एक्सपीरियंसेस लेके और अब आप एक पब्लिक लाइफ में आ गई हैं, और यू नो पब्लिक लाइफ के साथ ये भी होता है कि यू नो नॉट एवरी डे कैन बी पॉजिटिव, बिकॉज आप पूरी हुकूमत के फैसलों से एग्री तो कोई भी नहीं कर सकता, मतलब वो तो पॉसिबल ही नहीं है डेमोक्रेसी में करना, बट इवन देन यू नो एट टाइम्स यू हैव टू डिफेंड द पॉलिसीज ऑफ योर गवर्नमेंट और योर प्राइम मिनिस्टर एंड ऑल दैट, तो ये मुश्किल काम है कि ये मैनेजेबल? बिल्कुल तैमूर, इट्स क्वाइट डिफिकल्ट, लेकिन आई टेल यू, अगर आपको पैगंबर अलैहिस्सलाम की एग्जांपल हम लेते हैं, यू ऑलवेज लुकिंग फॉर अ गाइड। जब पैगंबर अलैहिस्सलाम पे वही आई, एंड आई एम नॉट कंपेयरिंग माय सेल्फ, टाइम सिर्फ उनकी जिंदगी से एक मिसाल ले रही हूँ, जब उन पे वही आई थी, सो द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम वेंट टू हज़रत खदीजा, कि वो डरे हुए थे, ही सेड के मैं तालीम याफ्ता नहीं हूँ, मैं मालदार नहीं हूँ, बासर रसूख नहीं हूँ, वाई मी, वाई मै, वाई हैव आई बीन चोजन टू गाइड। एंड यू नो व्हाट प्रॉफिट खदीजा, द प्रॉफिट्स वाइफ अलैहिस्सलाम सेड टू हिम, शी डिडंट कोट हिम, उन्होंने कोई कुरानी आयात बाइबल की तौरात की नहीं कोट की, उन्होंने उसको कॉमन सेंस बातें बताई कि आप झूठ नहीं बोलते, आप अमानतदार हैं, आप मेहमान नवाज हैं, कॉमन सेंस बातें जो किसी भी सोसाइटी में किसी भी इंसान को अच्छा बताते हैं, आप झूठ नहीं बोलते।
तो शी गोज व्हाई नॉट यू, जिससे मैंने बताया ना हमारे लक्ष्य में था कि व्हाई पाकिस्तान व्हाई नॉट पाकिस्तान, इसी तरह शी सेड व्हाई नॉट यू, शी गेव हिम कॉन्फिडेंस, शी वाज हिज वाइफ, शी वाज 15 इयर्स हिज सीनियर बट शी गेव हिम कॉन्फिडेंस. इसी तरह शुरू शुरू में जब हम पार्टी में आए, हमने खान साहब के साथ, प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ पार्लियामेंट्री पार्टी मीटिंग्स होती है, आपको पता है वंस अ मंथ कभी ट्वाइस अ मंथ हो जाती हैं, जिसमें प्राइम मिनिस्टर के साथ हम खुल के बात करते हैं. इंटरेस्टिंगली हमें मेरे भाई 5-4 महीने पीपल्स पार्टी में रह चुके थे, मेरी कुछ पार्टी, मेरी बहन की फैमिली पीपल्स पार्टी में है, मेरी खाला की फैमिली एएनपी में है, मेरी कुछ फैमिली किसी न किसी पार्टी में है, हमेशा से चलते आ रहे हैं, हम न्यू एंट्रेंस हैं. इंटरेस्टिंगली जब उनकी मैं कहानियां सुनती थी या मैं देखती थी, आई वाज नॉट वेरी इंस्पायर्ड, क्योंकि लीडरशिप के सामने आप डिसएग्री करने का मौका कम ही मिलता है. नेचुरली आपके पाकिस्तान की 6 जो बड़ी पार्टियां हैं वो फैमिली लेड हैं, एज आई सेड ये ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स थी. अब जब पीटीआई में खान साहब आए, ना उनकी बहन है, ना उनका भाई है, ना उनके बच्चे हैं, ना उनके वालिद है, ना कोई उनसे इनहेरिट कर रहा है या पार्टी ना उन्होंने किसी से इनहेरिट की, जब ऐसे आदमी को सख्त सवाल पूछे जाए इन पब्लिक, इन पर्टिकुलर ये मैं रिवील कर सकती हूँ क्योंकि ये फिर टीवी में भी रिवील हुआ था, न्यूज़पेपर्स में भी, असद उमर साहब रिमूवल एज फाइनेंस मिनिस्टर वाज क्वेश्चन बाय रेगुलर एमएनएस, जो ज्यादा अंग्रेज बर्गर टाइप नहीं थे, सिंपल गांव वाले एमएनएस थे, दे सेड सर हमें समझ, और उन्होंने ये जिस लहजे से मैं कह रही हूँ इस लहजे भी नहीं पूछा वजीर आजम से. लोग आप किसी दफ्तर में जाए ज्वाइंट सेक्रेटरी से ऊंची आवाज में बात नहीं कर सकते, ये मुल्क का वजीर आजम और उससे एमएनएस इस तरह की बात करें, और हम इधर उधर देख रहे हैं कि ओके लेट्स सी हाउ द प्राइम मिनिस्टर विल रिस्पॉन्ड. प्राइम मिनिस्टर गॉड ब्लेस हिम, उन्होंने ना आवाज उठाई ना ऑफेंस लिया, बल्कि दो लोगों ने जरा जो होते हैं ना जियाले टाइप, ओए तुम कैसा सवाल पूछ रहे हो, दे सेड जस्ट अ सेकंड आई कैन रिस्पॉन्ड. द फर्स्ट थिंग दैट हिट्स यू इज अ सेंस ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस एंड सेल्फ फेथ. द सेकंड थिंग इज हिज फेथ इन द सिस्टम एंड अ बिलीफ इन द गुडनेस ऑफ थिंग्स. एंड ही सेड कि देखिए Unfortunately, the buck stops with me. मैं वजीर आजम हूँ, किसी कोई बात पसंद हो या ना, और मुझसे सवाल पूछा जाएगा if I fail in government. And he said it's very possible. यहाँ कोई पैगंबर नहीं बैठा, कोई रसूल अल्लाह नहीं बैठा, ऑर्डिनरी लोग हैं जो मेहनत कर रहे हैं. तो he said, जो मैंने फैसला किया अगर मैं गलत होऊंगा तो मुझे भुगतना पड़ेगा, मैं सही हुआ. आप जब ऐसे लोग देखते हैं जिनमें हिम्मत है ऐसे सख्त सवालों की from his juniors, from people who are not his equals, and you know, उन्होंने खुद कहा कि देखें वर ऑल इक्वल्स, आई एम जस्ट फर्स्ट अमंग इक्वल्स, सो देन आपके मुश्किल दिन भी आसान हो जाते हैं. अगर प्राइम मिनिस्टर से ऐसे सवाल पूछे जा सकते हैं वो बगैर ऑफेंस लिए, और ये भी होते ना कभी कभी के पब्लिक में आप अच्छे बने बाद में उसको दफ्तर बुलाए झाड़े, ना ये भी नहीं, सो देन यू रियलाइज दैट यू वर्किंग फॉर द राइट टीम, यू वर्किंग फॉर द राइट पर्सन. सो एक बैरिस्टर, यंग बैरिस्टर ने हमसे एक सवाल पूछा है कि जी, और या आपसे पूछा है के ये पार्लियामेंट में तो रिप्रेजेंटेशन की बात हो गई, तो जुडिशरी में क्यों नहीं है, खासतौर पे हायर जुडिशरी में, सुपीरियर जुडिशरी में हार्डली कोई खवातीन जजेस हैं. अब कम से कम मुझे लाहौर हाई कोर्ट में पता है कि दो काफ़ी अच्छी हैं, और हम दुआ करते हैं वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ भी जाएं. तो लेकिन ये जनरली दिस इज नॉट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ और प्रोपोर्शनेट रिप्रेजेंटेशन नहीं है जिसमें आपने, तो इसके बारे में एज अ लॉयर एंड एज अ पार्लियामेंटेरियन आपका क्या ख्याल है? देखिए एक जोक है ओल्ड बॉयज क्लब का, आपको पता है ना कि एचएसएन कॉलेज का वो है अकोबा, एचएसएन कॉलेज ओल्ड बॉयज एसोसिएशन, यूरोप में उसे बोलते हैं ओल्ड वाइट मेन रूलिंग द वर्ल्ड. ये अनफॉर्चुनेटली ग्लोबल, ये भी पैंडेमिक है, ये भी वबा है. यू आर अ मैन सो आई डोंट वांट टू ऑफेंड यू, बट मेन टुगेदर लाइक इट और नॉट, एंड आई टेल यू jokes aside, men are scared of women. That's my personal view, but I could be very wrong. What I do know is the following. Parliament mein, Parliament ke example se main aapko phir judiciary ke example pe leke jaungi. It's the same over there. Abhi ek bill aaya tha Parliament to increase the age of the girl child from 16 to 18 for marriage. Kyunki aapka voting age ek hi hai. Aapki mard aur auraton ki license ki bhi ek age hai aapki. फायर आर्म्स की भी एक है, ड्राइविंग लाइसेंस की भी है, स्कूल की भी, जितनी आपकी लीगल कंडीशंस है ना पाकिस्तान में, दे आर यूनिफॉर्म अक्रॉस द बोर्ड एक्सेप्ट शादी. लड़कों का 18, लड़कियों का 18, विच डजंट मेक सेंस. कि बच्चा जिसने पैदा करना है, जिसका फिजिकल सिस्टम यूज होगा, वो खातून है. मैं हैरान थी तमाम मेल एमएनएस पे, पीपुल्स पार्टी जो बड़े लिबरल है गायब हो गए, नून वाला नजर नहीं आया. हमारी पार्टी के मुश्किल से 15-20 बंदे खड़े हुए. एट द एंड ऑफ द डे
65 वोट्स टू 50 था, खवातीन सारी इकट्ठी खड़ी हुई और वो किस्मत हमारी अच्छी थी कि उस दिन खवातीन सारी हमारी नफरी मौजूद थी। अक्रॉस द पार्टी लाइन हम औरतें खड़ी हुई थी, हाँ ये बिल कमेटी भेजे गर्ल्स चाइल्ड के 16 से 18 पे लेके जाए, और हमें उन्होंने भी सपोर्ट किया इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल ने। एमएनए साहबान सारे भागे, जब पूछा जी हमारे कंस्टिट्यूएंट से नाराज हो जाएंगे, ऐसे देखें आप जिसका बात को नहीं समझ रहे कि अभी भी पाकिस्तान में ऐसे इलाके हैं जहाँ पे छोटी छोटी लड़कियां बिक जाती हैं 10 साल की 12 साल की 8 साल की, अपने वालिदैन बेचते हैं निकाह के नाम, तो प्लीज ये मत करें। बट इससे मैंने एक बिटर पिल सीखी कि अनफॉर्चुनेटली मैन इन पावर विल स्टिक टुगेदर, सेम थिंग इन द जुडिशरी, इट इज नॉट मिसोजिनी, इट इज जस्ट फियर ऑफ वुमेन। अगर सिस्टम में चेंज आ जाता है, खवातीन आ जाती तो क्या होगा, इट्स नॉट ए वेरी पॉजिटिव थिंग। और ये खवातीन के लिए जंग नहीं लड़ सकती, मर्दों को उनके साथ लड़ना होगा, जिस आदमी की बहन है बेटी है माँ है बीवी है उसको हमारे साथ खड़ा होना पड़ेगा। सो मैं तो ये कहता हूँ कि जी अब वो 18वीं अमेंडमेंट के ऊपर एक डिस्कशन शुरू है, आई बिलीव कि उसमें कुछ चेंजेस जरूर होने चाहिए। अब 25 अमेंडमेंट वैसे ही हो चुकी हैं, सो 18वीं पुरानी है, सो जो 26वीं जब होगी तो उसमें क्यों नहीं ये किया जा सकता कि कुछ सीटें जो हैं ये कर दिया जाए कि आप जो आगे जजेस बनेंगे उसमें से आप कुछ जो हैं वो खवातीन जजेस को लें। इसी तरह आई थिंक एक जगह बनेगी, बट अगेन वी लीव दैट टू पार्लियामेंटेरियंस लाइक यू एंड अदर्स टू रेज दीज इश्यूज ऑन द फ्लोर। बिल्कुल, आपने खान साहब की बड़ी तारीफ की, मतलब आपकी बात रिजर्व है, मैंने गायब हो जाती है जो पावर गेम्स आती है, ये मेरा मतलब था। रिजर्व वुमेन इसलिए करनी पड़ी, अब रिजर्व जुडिशियरी भी करनी पड़ेगी। प्रॉब्लम यह है कि लोग अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी सीरियसली नहीं लेते। ये आईन आपको कहता है इक्वालिटी अंडर द लॉ, इक्वालिटी अंडर द लॉ का क्या मतलब है? ठीक, आपने खान साहब की बड़ी तारीफें की, आई डोंट नो इफ यू नो कि मेरे पहले हाई कोर्ट के चंद केसेस जो हैं वो प्रो बोनो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए थे, और मैंने बड़े लीडर्स को एमपीओ से छुड़वाया था बिफोर देयर वाज अ पीटीआई लॉयर्स विंग, उससे पहले की बात है ये। सो मैं तो एक हक समझता हूँ क्रिटिसाइज करना, इसलिए हुकूमत की पॉलिसीज को और बाकी सारी चीज़ों को, तो उसमें एक मेरा जाती जो एक पॉइंट ऑफ व्यू रहता है वो ये है कि जी ये इंसाफ के नाम पे पार्टी है, हम वो मैंडेट लेके हुकूमत बनी है, सो लेकिन वो इंसाफ के एजेंडा के ऊपर और आपका जो मंशूर है उसके ऊपर काम होते नजर नहीं आता। एक्सेप्ट के शुरू में लॉ मिनिस्ट्री ने किया उस पर काम, प्रपोजल कुछ लेके आए, बट इवेंचुअली जब इम्प्लीमेंटेशन की तरफ जाते हैं तो कुछ चीज़ें नहीं होती। और मुझे उधर उनसे इंडिविजुअल से शिकायत नहीं है, बिकॉज आई फील कि उनको लगा दिया गया है एडमिनिस्ट्रेटिव और डे टू डे फायर फाइटिंग की तरफ, तो वो उससे काम हटाएंगे तो फिर ये जो असल इंसाफ वाला एजेंडा है उसके ऊपर काम हो सकता है। आपकी एज पार्लियामेंटेरियन और लॉयर क्या इसके ऊपर थिंकिंग है? डू यू थिंक कि ये मेरी परसेप्शन ठीक है या जो करना चाहिए था वो हो गया? नहीं, I'd be happy to respond, लेकिन थोड़ा सा कोई स्पेसिफिक एग्जांपल दे सकते हैं तैमूर, कि यू थिंक जहां पे इंसाफ स्पेसिफिक नहीं हो रहा और ताकि मैं इस पर रिस्पॉन्ड नहीं करूं। स्पेसिफिक इंसाफ की बात नहीं कर रहा, देखें जो पार्टी का मंशूर है और उसके अंदर ये सारी चीजें थी कि जी हम हर लेवल के ऊपर लॉज के अंदर चेंजेस लेके आएंगे, हम केसेस की पेंडेंसी को खत्म करने के लिए जुडिशरी के साथ काम करेंगे, हम मॉडल कोर्ट्स की तरफ जाएंगे, आम आदमी को फौरी और सस्ता और मियारी जिसे कहते हैं ना जस्ट इंसाफ वो दिलाने की तरफ जाएंगे। एब्सोल्युटली, और उसके लिए हमें कुछ ज्यादा या सियासतदानों को करने की जरूरत नहीं, बिकॉज केपी की जुडिशरी समेत पंजाब की ने खास तौर पे मंसूर अली शाह के साहब के अंडर और सुप्रीम कोर्ट ने अपनी एनुअल रिपोर्ट्स के अंदर बहुत स्टडी करके स्पेसिफिक रिकमेंडेशंस दी हुई हैं कि जी ये करेंगे तो ये हम इंसाफ का मियार बेहतर कर सकते हैं, बट हमें फिर वो प्रैक्टिकली चीजें उनके ऊपर फोकस नजर नहीं आता, एक्सेप्ट के एवरी क्वार्टर वी सी के जी मीटिंग होती है उससे रिलेटेड कुछ अपडेट दी जाती है, बट आई फील के जी ये हुकूमत को खान साहब को इस पे जरूर फोकस देना चाहिए एंड प्लीज रेज दीज इश्यूज यू नो एज अ लॉयर इफ नॉट एज अ पार्लियामेंटेरियन, के ये सवाल पार्टी से पूछा जाएगा आगे कि जी तहरीक इंसाफ है आखिर, हम एक ब्रॉड चीज की तो बात ही नहीं कर रहे ना, इंसाफ की चीज की। जी
मैं छोटी सी बात करूं, देखिए इसमें अनफॉर्चुनेटली सियासत थोड़ी सी आ जाती है, जितनी भी मुझे बुरी लगती है सियासी बातें करना ऐसे एकेडमिक डिस्कशंस में, लेकिन आ जाती है सियासत। मैं पहले मानती नहीं थी, बट अब रिलक्टेंट कॉन्वर्ट हूँ मैं भी कि लोग गेम्स खेलते हैं ना, चेली वाई। अगर आपको याद है तो एक देयर वाज अ प्रपोजल, देयर वाज अ बिल टेबल्ड इन द नेशनल असेंबली की जी लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बेंच के नंबर्स ज्यादा करने, बिकॉज केसेस बहुत ज्यादा थे जजेस पे ट्विन सिटीज के लिए, तो वो पास हो गया असेंबली से, लड़ लुड़ के हमने करा लिया, नंबर ज्यादा थे, सेनेट में फेल करा दिया। जब सेनेटर से मैंने पूछा कुछ दोस्तों से कि अपोजिशन वालों से कि व्हाई डिड यू डू दैट, दे सेड लुक ऑन द सरफेस, फिर तो हमारा जवाब यही है कि हम चाहते हैं कि आप सारे पाकिस्तान के लिए जजेस बढ़ाएं कम। ठीक है, सही जवाब है, बट दिस इज दैट्स नॉट व्हाई डिफीटेड द बिल, वी डिफीटेड द बिल ऑन प्रिंसिपल बिकॉज़ वी कैन। आई सेड ग्रेट, ये आ गया नया पाकिस्तान। दे सेड नहीं, आप हमारे साथ कोऑपरेट नहीं करते। आई सेड जी कोऑपरेशन इस तरह नहीं होगी स्टोन वॉलिंग से। इट ब्रोक माई हार्ट अ लिटिल बिट। ज़ैनब अलर्ट बिल जब डिस्कस, जब जब ये मिनिमम एज डिस्कस करने की बात, एज बढ़ाने की बात सेनेट में डिस्कस हुई, सेंटर शेरी रहमान साहिबा ने स्टार्ट की, उनके हम एलाज नहीं है, वो हम गवर्नमेंट है, वो अपोजिशन है। एक पर्टिकुलर सेनेटर फ्रॉम द एमएमए, यू नो व्हाट ही सेड, बात हुई कि जी यंग गर्ल्स 12, 14, 13 की अब बात हो जाती है, तो ये मेडिकल रीजंस भी हैं एज बढ़ाने के लिए लड़कियों की। वो आगे से जवाब देते कि इसमें क्या बड़ी बात है, अगर बिल्लियाँ और जानवर, आप बाकी सोच रहे हैं किसका नाम लिया होगा, अगर बिल्लियाँ और वगैरह वगैरह बच्चे दे सकती हैं तो उसमें क्या बड़ी बात है, औरत भी बच्चे दे। उस पर तमाम खवातीन सेनेटर्स ने वॉकआउट किया, शिबली फराज साहब ने किया, और एक हमारे भी बदतमीज से एक सेनेटर ने नाम नहीं लूंगा, उन्होंने कहा कि जी आप हमारी माओ बहनों को तो ये मत कहें, अपने को जो भी कहें, एंड दे ऑल लेफ्ट। सरप्राइजिंगली उस दिन अपोजिशन और पीटीआई इकट्ठी थी सेनेट में, वो जब बिला असेंबली में, आई टोल्ड यू व्हाट हैपेंड टू दैट, मर्द सारे इकट्ठे, बात खत्म। इसी तरह हमने देखा कि हमारे बहुत सारे बिल्स, ज़ैनब अलर्ट बिल इन पर्टिकुलर, ह्यूमन राइट्स कमेटी जिसके चेयरमैन पर्सन जो है, मैं उनका नाम नहीं लूंगी, वो बिल पे बैठ गए क्योंकि वालिद साहब की बेल चाहिए थी नैब से। और दीस काइंड ऑफ थिंग्स मेक यू सिक। द प्रॉब्लम इज सेनेट में हमारी मेजोरिटी इस वक्त नहीं है, लेकिन सेनेटर्स को और अपोजिशन को थोड़ी सी जो वकला है उनको इतनी अकल है भी, और वो डरती भी इसी बात से, 2021 में ये बैलेंस बदलेगा, फिर ये लोग क्या करें, फिर हम रेल रोड करेंगे लेजिस्लेशन, फिर ये चीखेंगे जी ऑर्डिनेंस पर ऑर्डिनेंस आ रही, बिल पे बिल आ रहे, तो और हम क्या करें। दिस इज वन मूव टू डिस्क्रेडिट अस, अनफॉर्चुनेटली पॉलिटिकल। अगर आपको याद है हमारे 4 से 6 महीने कमिटीज नहीं बनी थी, जिदे हो रही थी, बिल्कुल। सिंध में अभी भी पीएससी का चेयरमैन अपोजिशन पीटीआई से नहीं, यहाँ पे हमने बना दिया। सो इन चीजों से आपका दिल टूटता है, मेरे जैसे आइडियलिस्ट या आइडियलिस्टिक लोग दिल टूटता है, लेकिन फिर फखर इमाम साहब जैसे लोग हैं, स्पीकर साहब जैसे लोग हैं, शौकत महमूद साहब जैसे लोग हैं, डॉक्टर फहमीदा मिर्जा जैसे लोग हैं, असद उमर साहब जैसे लोग हैं, डॉक्टर नौशीन हामिद जैसे लोग हैं, जिनको आप देखते हैं और आपको स्ट्रेंथ मिलती है, लाइक नहीं अच्छे बहुत लोग हैं, और उन लोगों से हम सीख भी रहे हैं, सीख सकते हैं, और पाकिस्तान बेहतर करेंगे, क्योंकि वो दे कीप ऑन पुशिंग अस, स्पेशली फखर इमाम साहब हु इज नाउ आवर मिनिस्टर फॉर फूड सिक्योरिटी, माशाल्लाह इज इन सच एन इनक्रेडिबल फोर्स फॉर गुड। सो आई थिंक अगर हमारा दिन में 3 दफा दिल टूटता है अपनी ही पार्टी से या ऑपोजिशन से, अपनी इनएबिलिटी टू डिलीवर, अपनी फ्रस्ट्रेशन या ऑपोजिशन के गेम्स, लेकिन देन यू रियलाइज नो आई डोंट हैव द ऑप्शन टू गिव अप। प्राइवेट सेक्टर आप गिव अप कर सकते हैं, छोड़ दीजिए बिजनेस आगे बढ़ो, यहाँ पे आपके पास ये ऑप्शन नहीं है गिव अप करने, आपको काम करना है, डिलीवर करना है। एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, आपने शायद सुना हो, CIA अफसरान की ट्रेनिंग हो रही थी, तो CIA एक स्टूडेंट से पूछते हैं कैडेट से कि एक कमरे में आप बंद, एक शेर है, और दरख्त पे आप कैसे चढ़ेंगे, कोई जी दरख्त पे चढ़ना नहीं आता। तो दूसरे स्टूडेंट कहता है जी कमरे में दरख्त कहाँ से आ गया, सो सब चुप थे थोड़ी देर, तो टीचर कहते हैं ये दिस इज व्हाट वी ट्राई टू टीच यू, आपने उस कमरे में दरख्त बनाना होगा, दैट इज व्हाट द CIA टीचर्स, डूइंग द इम्पॉसिबल। अमेरिकन सील्स भी ये कहते हैं, वी डू द इम्पॉसिबल फर्स्ट एंड द डिफिकल्ट लेटर। सो मुझे भी हमारी नौकरी थोड़ी ऐसी ही लगती है कि वी डू द इम्पॉसिबल फर्स्ट एंड द डिफिकल्ट लेटर, इंशाल्लाह। अच्छा नहीं, आपने ये बड़ी ठीक बात ये कुछ हाईलाइट की है लेजिस्लेशन से रिलेटेड, कि लोगों को ये भी समझना चाहिए कि दोनों ऐवानों से चीज़ पास करानी होती है, और ऑब्वियसली मौजूदा हुकूमत की अक्सरियत नहीं है दूसरी के अंदर, सेनेट के अंदर। बट आई थिंक एक हमारे पिल्डेट ने किसी स्टेज पे शुरू किया था, लेकिन वो शायद अब नहीं हो रहा, कि ये ट्रैक किया जाए कि कौन से मेम्बर्स ऑफ पार्लियामेंट किस बिल के ऊपर कैसे उन्होंने वोट किया, क्योंकि देखें बाहर के ममालिक में तो ये बड़ा क्लियरली होता है कि कौन एब्सेंट था, कौन मौजूद था, और किसने किस तरह वोट किया।
आपके हलके के लोगों को तो तब पता चलेगा ना कि आपने कैसे वोट किया, जब आप उसके बारे में इंफॉर्मेशन पब्लिक होगी और वेबसाइट पे नजर आ रही होगी. सो दैट लेवल ऑफ ट्रांसपेरेंसी इज रिक्वायर्ड. और लेकिन मेरा ये है कि जी देखें, बिल्स तो पास, जिस तरह आपने जेनेबल एड बिल की बात की, बिल्कुल रेलिवेंट है. और उसमें भी एक और चीज है जो मैंने उसे काफी स्टडी किया एक स्टेज के ऊपर, तो ये देखा था कि वो सिर्फ इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी तक लिमिटेड था, राइट. और उसकी भी कई वजहें हो सकती हैं कि बाकी मामला सूबों ने खुद करने हैं या कोई और वजह थी. तो आई थिंक हमारे एक जो लोगों का परसेप्शन है, और कई दफा वो ठीक भी होता है, कि हमारे पार्लियामेंटेरियन विद द एक्सेप्शन ऑफ द लॉयर्स एंड यू नो सम अदर्स जिनके आपने नाम लिए, कि ज्यादातर पार्लियामेंटेरियंस पढ़ते भी नहीं है लॉज और वो कमेटीज में सही तरह हिस्सा भी नहीं लेते. तो ये मैं ठीक ठाक अपने कमेटीज में लड़ती हूँ, इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है, टाइम पे नहीं मिलती है, आज मीटिंग है और इतनी बड़ी आपके सामने फाइल रख देती है गवर्नमेंट, एंड यू आर लाइक सीरियसली दिस इज व्हाट यू डूइंग टू अस. नहीं मैडम देखे ना, हम कल रात में आपको महीने से पता था कि मीटिंग होनी है. सो नहीं, मैंने देखा है कि पार्लियामेंटेरियंस को इन पर्टिकुलर जो सिंपल है, जो पढ़े लिखे नहीं है, उनको एक एक्टिव कोशिश होती है हुडविंक करने की. पढ़ेंगे तब जो आपके पास मटीरियल होगा. तमाम डिपार्टमेंट्स ऐसे नहीं है, तमारी तमाम मिनिस्ट्रीज नहीं है, लेकिन करते हैं आपको हुडविंक. ठीक, यहाँ एक इस तरह के सवाल भी आ जाते हैं, लेकिन इसका जवाब मैं खुद दे दूंगा कि क्या वजीर आजम GHQ का कुछ कर सकते हैं. देखें, डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर आती है GHQ, तो वजीर आजम क्या डिफेंस मिनिस्टर भी काफी कुछ कर सकते हैं एज पर कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ. और दूसरी ये चीज ये है कि एक वकील साहब ने ये पूछा है कि ये कहा है कि जी यहाँ पे लीडरशिप का कमाल है कि जब आपके पास अक्सरियत शायद ना हो, तो जिस तरह हम अमेरिकन पॉलिटिकल सीरीज में भी देखते हैं कि वो कैसे मैनूवरिंग करते हैं टू पास सर्टेन लेजिस्लेशन. मेरा ये ख्याल है और तासुर है, और ये कोटिंग लॉ क्योंकि इस पर काफी काम करती है और कानूनदान की टीम्स एज थिंक टैंक्स एज वेल, के पॉलिसी डिस्कशंस और जो हमारे इस लीगल कम्युनिटी भी है, इनको ज्यादा एक्टिव रोल लेना चाहिए टू वर्क विद पार्लियामेंटेरियंस टू प्रपोज ड्राफ्ट बिल्स टू इनिशिएट डिबेट्स एंड ऑल दैट. बिकॉज अगर एक पार्लियामेंटेरियन आप जैसा वो हल्के में भी जा रहे हैं, उन्होंने मीटिंग्स भी करनी है और बाकी कुछ भी करना है, तो आप लॉ किस वक्त ड्राफ्ट करेंगे? तो ये चीजें, खैर ये आई थिंक हम सारा ब्लेम पार्लियामेंटेरियंस की तरफ ही नहीं डाल सकते. आई थिंक हमारी खास तौर पे लीगल कम्युनिटी का बहुत बड़ा रोल होना चाहिए, क्योंकि बाहर होता है और यहाँ पे शायद उतना नहीं है. आप मुझे ये बताएं कि ये आपने जो कॉमर्स पार्लियामानी सेक्रेटरी का जो रोल था कॉमर्स मिनिस्ट्री में, इन पर्टिकुलर कॉमर्स के अंदर, उसके देखें बहुत सारे ट्रेड ऑफिसर्स भी होते हैं इंटरनेशनली आपके एंड ऑल, तो वो रोल जो है अपार्ट फ्रॉम बीइंग प्रेजेंट इन द पार्लियामेंट टू आंसर क्वेश्चंस ऑन द फ्लोर, कॉमर्स मिनिस्ट्री कितनी इफेक्टिव है इन यू नो इन इंक्रीजिंग ट्रेड बिटवीन अदर कंट्रीज एंड पाकिस्तान? ट्रेडिशनली कॉमर्स के मैंडेट को फाइनेंस उठा के ले जाती थी. पहली दफा हमारी हुकूमत में एक टैरिफ पॉलिसी आई है जो अंडर रूल्स ऑफ बिजनेस कॉमर्स मिनिस्ट्री की थी, बट करती हमेशा FBR थी, फाइनेंस मिनिस्ट्री. पहली दफा यह हमने किया है. इसी तरह स्ट्रेटेजिक ट्रेड पॉलिसी के साथ साथ हमने इन्वेस्टमेंट पॉलिसी की है. यूजुअली बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट करती थी. पोस्ट 18 अमेंडमेंट आपके 5 बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट है, फेडरल प्लस प्रोविंशियल. और इन पर्टिकुलर सिंध और पंजाब के दरमियान देयर इज अ रेगुलेटरी रेस टू द बॉटम कि हु गेट्स मोर इन्वेस्टमेंट. So there are certain problems with the 18th Amendment which need to be sorted out, which need to be implemented, streamlined. But commerce needs a lot of help. And at this point, mera bhi focus agriculture pe hai, because I've been chosen as the convener for the subcommittee on special committee on agriculture products, jo National Assembly ki hai. Pehle Fakhr Imam saab uske chair the, lekin chair uske speaker saab hai. Fakhr Imam saab convener the of the subcommittee, lekin kyunki ab wo minister ban gaye, so now I'm the convener for the subcommittee. So I can tell you, in agriculture, main commerce ko, finance ko, board of investment ko, industry ko, private sector ko, MNFSR, sabko ikattha karke ek forum pe, because the left hand doesn't know what the right hand is doing. Ye Pakistan ka ek disease hai bahut, so isko theek karna hai. So commerce is doing the best job it can under the circumstances, lekin, you know, we can always better. Isme koi shak nahi, we can always be better. एक्सेलेंट सिंधाना, आई नो कि आपकी इसके बाद एक और कमिटमेंट भी है. सो मैं आपसे ये पूछूंगा इस वक्त एंड में, इनफैक्ट फॉर द बेनिफिट ऑफ द ऑडियंस, कि खासतौर पे जो यंग फीमेल लॉयर्स हमें अगर सुन रही हों या सुने बाद में, कि कितना आसान है उनके लिए वहाँ पहुँचना जहाँ पे आप आज हैं
खासतौर पर अगर उनके खानदान में सियासत वैसे नहीं है या सियासी लीडर मौजूद नहीं है। दूसरा ये कि इस वक्त अब ये भी हम देख रहे हैं कि बहुत सारी खासतौर पर खवातीन वकील जो हैं वो पार्टीज के अंदर आ रही हैं, विमेन विंग के अंदर, लॉयर्स विंग के अंदर, विद द आइडिया कि वो रिजर्व सीट पे या कल को इलेक्शन लड़के भी आ सकें। सो यू थिंक इट्स वर्थवाइल या ये काम जो है मुश्किल काम? तैमूर देखें, दुनिया में कोई भी अच्छा काम आसान नहीं होता। आपके इस वक्त कोविड में फ्रंटलाइन वर्कर्स कौन है? डॉक्टर्स, आपके सोल्जर्स, डॉक्टर्स, टेक्निकल स्टाफ, डेंटिस्ट, डेंटल स्टाफ, सबसे गरीब से गरीब टेक्नीशियन आपका इस वक्त फ्रंटलाइन हेल्थ वर्कर जो आपके सोल्जर्स हैं इस वक्त। कोई भी जिंदगी में वर्थ वाइल काम आसान नहीं होता। हैविंग सेड दैट, खवातीन डॉक्टर्स, खवातीन नर्सेज पिछले 50 साल से पाकिस्तान में एक्सेप्टेबल है, पाकिस्तान खवातीन वकील और जज नहीं एक्सेप्टेबल। तो आपको मेहनत डबल करनी पड़ेगी। फीमेल पार्लियामेंटेरियन के लिए उससे भी आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी टू बी एक्सेप्टेड एंड रिस्पेक्टेड। यहाँ पे स्टैंडर्ड्स बहुत फर्क है। मेल है, मैंने इलेक्शन जीत के आई जी, उसकी ऑटोमेटिक रिस्पेक्ट है चाहे वो जितना ने कमा। खातून को अपनी रिस्पेक्ट करवानी पड़ती है, ये डबल स्टैंडर्ड है, नहीं होना चाहिए, लेकिन रियालिटी है। तो मैं लड़कियों को हमेशा कहती हूँ खवातीन वकीलों को, इसे डरे मत। है मुश्किल, पहली मुश्किल आपने कर ली, एलएलबी पास कर लिया और स्टैंडर्ड्स हमेशा डबल होंगे, इसका रोने धोने का कोई फायदा नहीं है। बक अप एंड फाइट, अगर हिम्मत है तो। अगर ये आप करियर आपके लिए नहीं है, आप कॉर्पोरेट में चले जाएं, आप किसी और में चले जाएं, लेकिन इस करियर में आपके पास रोने धोने की कोई गुंजाइश नहीं। ये है मुश्किल काम, इसमें कोई शक नहीं है, चाहे वो लॉ हो, चाहे वो जुडिशियरी हो, चाहे वो आपका पार्लियामेंट हो, इट इज वेरी डिफिकल्ट। ग्लैमर आपको चाहिए, आपको हर जगह मिल सकता है। मॉडलिंग की दुनिया, टीवी की दुनिया है, हर किस्म के ग्लैमर आपको मिल जाएगा। अगर ग्लैमर ढूंढना है तो यहाँ मत ढूंढे, यहाँ बहुत ज्यादा मेहनत है, बहुत इंसान थक जाता है। और लॉन्ग टर्म जरा विजन चाहिए होगी। सो अपने आप को समझें, अपने आप को परखें, एंड देन यू प्रोसीड। फिर अल्लाह खुद रास्ते कर आसान कर देता है। हैव फेथ इन नेचर, फेथ गॉड, व्हाटएवर यू कॉल इट, देयर इज अ सिस्टम आउट देयर। इसमें कभी डिस्पोंडेंट नहीं होना, कभी अपने गुर्बत को देख के, चोरों को देख के डिसहार्ट नहीं होना कि जी ये कैसी दुनिया है। आपने हमेशा ये फेथ रखनी है कि नो, आई विल पर्सिवेयर, आई एम नॉट यूजलेस, आई एम हियर फॉर अ रीजन, आई विल सक्सीड, चाहे खवातीन हो चाहे मर्द। Thank you so much, Shindana. I think it's been a very useful session. मुझे कई नई बातें पता चली हैं, and I hope our viewers also find it interesting. Inshallah, look forward to doing another one with you in due course. So, That's thank you for your time. Thank you so much. Thank you. Take care. Best regards to your family.